अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज बनाएंगे टमाटर की चटनी और तला हुआ चिकन। टमाटर की चटनी बनाने के लिए मैं ली आधा किलो टमाटर। इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून सॉल्ट, हाफ़ टी स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर। अच्छे से मिक्स करके इसको ढक के पकाएंगे 5 से 10 मिनट के लिए। ये देखिए टमाटर कुक हो गए। इसको ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे फ्रेश हरा धनिया। इसमें बघार डालने के लिए 2 बारीक कटे हुए लहसुन, आधा चम्मच ज़ीरा, 2 से 3 सूखी लाल मिर्च और 6 से 5 करिया पाक के पत्ते। ये सब चीज़ें अच्छे से फ्राई होने के बाद ये डाल देंगे चटनी के ऊपर। ये देखिए चटनी हमारी रेडी हो गई। अब बनाएंगे तला हुआ चिकन। इसके लिए मैं एक कुकर में लिए आधा किलो चिकन। साथ ही इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून सॉल्ट, 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 2 बड़े चम्मच ऑयल। साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अच्छे से मिक्स करके इसको प्रेशर देंगे 1 से 2 सीटी तक। पानी ऐड नहीं करना है। ये देखिए 2 प्रेशर के बाद चिकन हमारा गल के रेडी है। अब मैं इसको निकालूंगी एक कढ़ाई में। साथ ही इसमें डालेंगे साबित हरी मिर्च और थोड़ा सा करिया पाक। अच्छे से मिक्स करने के बाद लास्ट में इसमें ऐड करेंगे 2 टीस्पून रेड चिली पाउडर। लाल मिर्च ऐड करने के बाद इसको सिर्फ 2 से 3 मिनट के लिए भूनेंगे। ज़्यादा देर भुनने से मिर्ची हमारी जल जाती। और ये रेडी है हमारा तला हुआ चिकन। रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अल्लाह हाफिज़।